हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल नगीन बेस्ट डिजिटल लर्निंग। आई होप यू ऑल आर फिट एंड फाइन। सो इन आवर प्रीवियस वीडियो वी हैव ऑलरेडी कंप्लीटेड द चैप्टर काठमांडू एनसीईआरटी रीडिंग। नाउ फ्रॉम द फर्दर पैराग्राफ नंबर 4 वी विल स्टार्ट। So actually, what is given in that chapter? The two famous temples in Kathmandu, and the chapter Kathmandu is a description of two famous temples of that city. One is the Pashupatinath temple, and the other is Bodhnath Stupa, the Buddhist shrine of Kathmandu. Pashupatinath temple, if we are just talking about, in our previous video we have already discussed, if we are talking about Pashupatinath temple, so in that temple a sign proclaims at the entrance that entrance for the Hindu only. There is much crowd and utter confusion. All sorts of animals roam around through the grounds. There are so many people. They are pushing each other to somehow make their way to the Lord. A group of Westerners claims itself to be Hindus. It struggles for permission to come in, but the policeman at the gate is not convinced. Monkeys can be seen fighting. Believe about the river. At that place, the holy Bhagmati flows by the side of the temple, and it has washerwoman at its bank. There is a small shrine also on the river bank. It seems that half of the shrine is in the river, the other half out of it. The people believe that the whole of the shrine will come out of the river, and one day then the goddess inside will escape, then the evil period of Kali Yuga will come to an end. And if we have already discussed about Bodhnath Stupa, so at Bodhnath Stupa there is a sense of stillness. There is a road running around the temple. Small shops of Tibetan immigrants stand on its outer edge. There are no crowds here. What the author says about Kathmandu Bazaar: Kathmandu is a very crowded place. There are dikties in the busiest streets. These streets are crowded with fruit sellers, flute sellers, hawkers of postcards, etc. And the shops sell Western cosmetics, film dolls and chocolates. Film songs can be heard, car horns play, cycle rings. Stray cows low at people. In the market place, the author indulges himself mindlessly. Then he plans to go back home. He enters a Nepal Airlines office and buys a ticket for Delhi, and he comes back to his hotel. So this is a short poem, we can see. Short paragraphs are there. And now if we are just going to start with our fourth paragraph, because in previous video we have already completed three of the paragraphs. Now we are at fourth one. Yes. Kathmandu is vivid. So let's start with the fourth paragraph, as we have already discussed. काठमांडू इज विविध। काठमांडू थोड़ा सा भीड़ भाड़ वाला इलाका है। मर्सिनरी
vivid mercenary, religious, with small shrines to flower adorned deities, along with the narrowest and busiest streets. अब वो बता रहा है कि वहां के बारे में कि जो मंदिर के अतिरिक्त जो बाकी की गलियां है ना, उसमें भी बहुत सारे मंदिर हैं, मतलब तंग रास्ते हैं, मंदिर और भी हैं छोटे छोटे बहुत सारे, विद फ्रूट सेलर्स, बहुत भीड़ रहती है, बिजीएस्ट स्ट्रीट्स हैं, तंग गलियां हैं, फ्रूट सेलर्स हैं वहाँ, फ्लूट सेलर्स हैं, हॉकर्स हैं पोस्ट कार्ड्स की, एंड शॉप सेलिंग वेस्टर्न कॉस्मेटिक्स, फिल्म रोल्स एंड चॉकलेट्स. और बहुत सारी ऐसे ऐसे शॉप्स हैं जो वेस्टर्न कॉस्मेटिक्स सेल कर रहे हैं, फिल्म रोल्स सेल कर रहे हैं एंड चॉकलेट्स. सो वी कैन से दैट इट वॉज ऑलरेडी फुलफिल्ड बाय फ्रूट सेलर्स, हॉकर्स ऑफ पोस्ट कार्ड्स, शॉप्स सेलिंग वेस्टर्न कॉस्मेटिक्स, फिल्म रोल्स, चॉकलेट्स, कॉपर यूटेंसिल्स एंड नेपालियंस एंटीक्स. सो दीज आर, मतलब वहां पर भी ऐसा ही कुछ माहौल है. फिल्म सॉन्ग्स ब्लेयर आउट फ्रॉम द रेडियोज, फिल्म सॉन्ग्स जो हैं वहां पर रेडियो से बजते हुए अक्सर सुनाई दिया करते हैं. कार हॉर्न साउंड, अब यहाँ पे रेडियो की साउंड हो गई, अब कार की हॉर्न्स की साउंड आती है, बाइसाइकिल की रिंग की आवाज आती है, स्ट्रे काउस जो ऐसे घूमने फिरने वाली जो गायें होती हैं, यानी कि जो पालतू नहीं होती, उन सबकी, लो क्वेश्चनिंगली एट मोटरसाइकिल वेंडर्स शाउट आउट ऑफ देयर वेयर्स, वेंडर्स की आवाज और मोटरसाइकिल्स की भी, मतलब शाउटिंग, बिजी स्ट्रीट्स हैं. आई इंडल्ज, ये बोधनाथ स्तूपा है काठमांडू में, आई इंडल्ज माई सेल्फ माइंडलेसली, मैं लक्ष्यहीन रूप से बाजार में घूमता रहा, बाय अ बार ऑफ मार्जिपन, अ कोन ऑन द कोब रोस्टेड इन द चारकोल ब्रेजियर ऑन द पेवमेंट, रबर्ड विद सॉल्ट चिली पाउडर एंड लेमन, अ कपल ऑफ लव स्टोरी कॉमिक्स एंड इवन अ रीडर्स डाइजेस्ट. अब वो बता रहा है कि मैं कुछ कुछ चीजें उसने वहां पर खरीदी. वो क्या चीजें खरीदी? दैट वी नीड टू डिस्कस हियर, कि उसने एक्चुअल में वहां पे खरीदा क्या. ओके, सो लेट्स कंटिन्यू विद दैट, कि वो कह रहा है कि अब वहां पे आवाजें तो बहुत सुनाई देती हैं, सब चिल्लाते हैं, वेंडर्स भी, तो मैंने तो अपने आप को बहुत मतलब संतुष्ट कर लिया, मतलब बहुत ही सेटिस्फैक्टरी माइंड से मार्केट में घूमा. अब मैंने मर्जी पान का एक डंडा खरीदा, बार खरीदा, और जिस पर एक अन्न का टुकड़ा था, चारकोल के सड़क पर घूम घूम कर जो है वो बेच रहा था, एंड प्रेम कहानी, लव स्टोरी से रिलेटेड कुछ उपन्यास और कुछ रीडर डाइजेस्ट भी खरीदे. देन नॉइज सीटिंग, ऑरेंज ड्रिंक एंड फील मच बेटर फॉर इट. नॉइज सीटिंग सिकनेसिंग, कि अब थोड़ा सा थकावट सी फील हो रही थी. ऑल दिस आई वॉश डाउन विद कोका कोला, इस पर मैंने कोका कोला और ऑरेंज जो है वो कुछ पिया, थोड़ा सा ऑरेंज ड्रिंक पिया, एंड फील मच बेटर, अब मुझे थोड़ा सा और अच्छा महसूस होने लगा. आई कंसीडर वट रूट आई शुड टेक बैक होम. अब मैंने विचार किया कि अब किस रास्ते से मुझे घर वापस जाना चाहिए. इफ आई वर प्रोपेल्ड बाय एंथुजियाज्म फॉर ट्रेवल पर से, यदि मैं यात्रा के लिए मतलब ट्रेवल करने के लिए अपने एंथुजियाज्म को थोड़ा सा और बढ़ाता, तो मैं आई वुड गो बाय बस एंड ट्रेन टू पटना. तो मैं बस और रेल से पटना जाता, बस और ट्रेन से. देन सेल अप द रिवर गंगा पास बनारस टू इलाहाबाद, और फिर गंगा की सतह पर बनारस से इलाहाबाद,
देन अप यमुना एंड पास्ट आगरा टू दिल्ली, फिर यमुना से आगरा से दिल्ली तक। बट आई वॉज टू एग्जॉस्टेड, लेकिन अब मैं बहुत थक गया था एंड होम सिक, और बस मुझे अब ऐसे हो रहा था कि मुझे अब घर में घर जाना है। टुडे इज द लास्ट डे ऑफ अगस्त, अगस्त के महीने का लास्ट डे था। गो होम आई टेल माई सेल्फ, मैंने अपने आप से कहा कि घर चलो, बस अब तो घर चलो। मूव डायरेक्टली टुवर्ड्स होम, सीधा घर चलते हैं। आई एंटर अ नेपाल एयरलाइंस ऑफिस एंड बाय अ टिकट फॉर टुमोरोज फ्लाइट। मैं नेपाल के एयरलाइंस कार्यालय में प्रवेश किया और कल नेक्स्ट डे की फ्लाइट के लिए उसने क्या किया, एक टिकट परचेज कर ली। नाउ व्हाट एक्चुअली द ऑथर एक्सप्रेस्ड हियर, ऑथर ने अब ये एक्सप्रेस किया है कि उसने बहुत इंटरेस्ट से पूरी मार्केट को उसने देखा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो उसने बताया कि एटमोसफेयर कैसा है दोनों टेम्पल्स में, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द एटमोसफेयर, द सराउंडिंग्स इन पशुपतिनाथ मंदिर एंड नेक्स्ट थिंग बोधनाथ स्तूपा। ही वॉन्टेड टू मेक अ कंपेरिजन बिटवीन द एटमोसफेयर एंड सराउंडिंग, कि पशुपतिनाथ मंदिर जो था वो उसके एंट्रेंस पे लिखा हुआ था कि वो हिंदूज के लिए है, और वहां पर बहुत कंफ्यूजन थी। कंफ्यूजन मीन्स कहीं पे हॉकर्स हैं, कहीं पे कोई फेरी वाले हैं, कहीं पे पुजारी हैं, कहीं पे वर्कशीपर्स हैं, कहीं पे मतलब सब जगह बहुत ज्यादा कंफ्यूजन थी। बट एज आई एंटर्ड बोधनाथ स्तूपा, इन दैट टेम्पल आई फील लिटरली वेरी पीसफुल। उसके बाद उसने कहा कि अब उन दो मंदिरों के अलावा भी बहुत सारे मंदिर थे जो छोटे छोटे तंग गलियों में थे, और गलियां भी ऐसी थी जो बहुत ज्यादा ही तंग थी, और आसपास जो भी था माहौल वो बहुत ही बिजिएस्ट रिवर का था। तंग गलियां थी, कहीं पे हॉकर्स खड़े हैं, कहीं पे कोई खड़ा है, कहीं पे कोई खड़ा है, तो यही चीजें जो है ना वो चलती जा रही थी। अब मेन पॉइंट जो था वो क्या था कि उसने बहुत अच्छे से सारी मार्केट को देखा, घूमा, एट लास्ट थोड़ा सा कोल्ड ड्रिंक्स सॉफ्ट ड्रिंक्स पी, देन ही डिसाइडेड कि मुझे क्या करना चाहिए। तो पहले तो उसने ही डिसाइड किया कि वो थोड़ा सा घूमेगा फिरेगा, लाइक बस या ट्रेन से पटना चलते हैं, वहां से गंगा नदी की सतह पर जाकर बनारस से इलाहाबाद, फिर यमुना रिवर के पास, फिर देन आगरा, आगरा से दिल्ली। बट अब इतना घूमकर ही ना वो बहुत एग्जॉस्टेड, बहुत थक गया था। एंड एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड दैट इट वाज द लास्ट डे ऑफ अगस्त, तो उसने अपने आप से सोचा कि अब तो डायरेक्टली मूव टुवर्ड्स द होम, घर ही चलते हैं। देन ही प्लान्ड एंड ही परचेज अ टिकट फ्रॉम नेपाल एयरलाइंस फॉर टुमोरोज फ्लाइट, नेक्स्ट डे की फ्लाइट के लिए कर लिया डिसाइड। देन आफ्टर आई लुक एट फ्लूट सेलर स्टैंडिंग इन द कॉर्नर ऑफ द स्क्वेयर नियर द होटल। मैंने होटल के नजदीक कॉर्नर पे, कॉर्नर ऑफ द स्क्वायर मीन्स चौराहे पर, एक बांसुरी वाले को खड़ा हुआ देखा, बांसुरी बजाने वाला खड़ा था। इन हिज हैंड इज अ पोल विद एन अटैचमेंट एट द टॉप फ्रॉम विच 50 or 60 बांसुरी प्रोड्यूड इन ऑल द डायरेक्शंस। उसके हाथ में एक स्टिक थी, एक डंडा था, जिसमें ऊपर से 50 या 60 बांसुरियां, 50 to 60, 50 to 60 बांसुरियां जो थी वो सभी दिशाओं में फैली हुई दिखाई दे रही थी। देन लाइक द क्विल्स ऑफ फोर फोर क्यूपाइन, फोर क्यूपाइन
अब वो बता रहा है कि शाही के पंख जैसी, जैसे शाही के पंख होते हैं ना, मतलब पंख मोर के इस तरह से कुछ लग रहा था। दे आर ऑफ बैम्बो, बांस की बनी हुई। देर आर क्रॉस फ्लूट्स एंड रिकॉर्डर्स, अनेक तरह की बांसुरियां थी और रिकॉर्डर्स थे। फ्रॉम टाइम टू टाइम ही स्टैंड द पोल ऑफ द ग्राउंड, समय समय पर वो जमीन पर डंडा को खड़ा करता। एंड सेलेक्ट अ फ्लूट, एक बांसुरी चुनता। एंड प्लेस फॉर अ फ्यू मिनट्स, और कुछ मिनट्स के लिए उसको बजाता। द साउंड राइजेज क्लियरली अबव द नॉइस ऑफ ट्रैफिक एंड द हॉकर्स क्राइज। एक बांसुरी चुनता, उसको थोड़ी देर के लिए बजाता। अब वो बांसुरी की आवाज बाकी व्हीकल्स की और हॉकर्स की आवाज चिल्लाने की आवाज से आगे निकलती, मतलब वो ज्यादा अच्छे से सुनाई देती थी आवाज। ही प्लेस स्लोली, वो बहुत धीरे धीरे उसे बजाता। मेडिटेवली, बहुत आनंददायक तरीके से, ध्यानपूर्वक तरीके से, विदाउट एक्सेसिव डिस्प्ले, बिना अत्यधिक प्रदर्शन के, मतलब ऐसा नहीं कि दिखावा कर रहा है। वो धीरे धीरे, बहुत कॉन्सेंट्रेटिव होकर, बहुत ध्यान से और बिना किसी तरह का दिखावा किए उसको बजाता। ही डज नॉट शाउट शाउट आउट हिज वेयर्स, वो अपने माल को बेचने के लिए ना चिल्ला नहीं रहा था। ओकेजनली ही मेक्स अ सेल, जैसे तैसे उसकी बिक्री हो जाती है। बट इन द क्यूरियोसिटी ऑफ हैंडेड वे, एज इफ दिस वर एक्सीडेंटल टू हिज एंटरप्राइज, परंतु निर्दयता से, गलत रास्ते मानो, ये उसके साहस के लिए अजीब सी कथाएं थी। समटाइम्स ही ब्रेक्स ऑफ प्लेइंग टू टॉक टू द फ्रूट सेलर, कभी कभी वो फल बेचने वाले से बातचीत करने के लिए। आई इमेजिन दैट दिस हैज बीन द पैटर्न ऑफ लाइफ फॉर ईयर्स, बांसुरी बजाना बंद कर देता था फल वाले से बात करने के लिए। मैं सोचता हूँ कि यह उनके जीवन के वर्षों का चलन है, कितने लंबे टाइम से वो एक ही चीज को कर रहे हैं। ये पैटर्न है, ये चलन है उनके इतने लाइफ टाइम कि कितनी अनएम्प्लॉयमेंट है देश में, समाज में, कि लोग किस तरह का काम करते हैं, कि धूप में हॉकर्स की तरह खड़े रहना, बिक्री हो ना हो, कैसे चले, डोंट नो, बट स्टिल दे आर स्टैंडिंग। एंड लिटरली आई फाइंड इट डिफिकल्ट, लिटरली आई फाइंड इट डिफिकल्ट टू टीयर माई सेल्फ अवे फ्रॉम द स्क्वायर, और मेरे लिए बहुत अपने आप को चौराहे से अलग देखने में, मैं अपने आप को चौराहे से अलग देखने में बहुत असहज महसूस कर रहा था। फ्लूट म्यूजिक ऑलवेज डज दिस टू मी, बांसुरी की जो संगीत होती है ना, वो मेरे साथ ऐसा ही करती है। बांसुरी का जो संगीत होता है ना, जो आवाज होती है, म्यूजिक होता है, वो हमेशा ही ऐसा ही करती है मेरे साथ। इट इज एट वंस द मोस्ट यूनिवर्सल एंड मोस्ट पर्टिकुलर ऑफ साउंड्स, ये बहुत अत्यंत व्यापक और खास ध्वनियां हैं। देर इज नो कल्चर दैट डज नॉट हैव इट्स फ्लूट, संसार में ऐसी कोई संस्कृति नहीं है जिसके पास अपनी कोई बांसुरी ना हो। द रेड नी, सरकंडा या नरकट, रिकॉर्डर है, द जापानीज, जापान की सकुहाची है, द डीप बांसुरी ऑफ हिंदुस्तानी, हिंदुस्तान का शास्त्रीय संगीत की गहरी बांसुरी है, मतलब कहीं पे हर संस्कृति में है। कोई इसको सरकंडा नरकट बुलाता है, कोई इसको रिकॉर्डर बुलाता है, जापान में इसको सहुहाची
के नाम से जाना जाता है और हिंदुस्तान में इसे बांसुरी के नाम से। द क्लियर ऑफ वृद्धि फ्लूट्स ऑफ साउथ अमेरिका, और दक्षिण अफ्रीका की साफ या सांस में समाई बांसुरी। द हाई पिच चाइनीज फ्लूट, और चीन की ऊंची रफ्तार की बांसुरी। हर किसी ने अपने इंस्ट्रूमेंटल के अकॉर्डिंग उसको नाम चेंज किया हुआ है, अदरवाइज ये वही फ्लूट। और ऐसी कोई संस्कृति नहीं है जहां पे इसका अस्तित्व ना हो। ईच हैज इट स्पेसिफिक फिंगरिंग एंड कंपस इट, सभी की अपने विशिष्ट आकार और सबके अपने अपने विशिष्ट प्रकार हैं। इट वीव्स इट्स ऑन एसोसिएशंस, इसके स्वर अपने संबंधित होते हैं, मिलते जुलते ही होते हैं। येट टू हियर एनी फ्लूट, अभी तक सुनी कोई भी बांसुरी। इट सीम्स टू मी, मुझे लगता है। येट टू हियर एनी फ्लूट इज, इट सीम टू मी टू बी ड्रॉन इन टू द कम्युनिटी ऑफ ऑल मैनकाइंड, अभी तक की सुनी कोई भी बांसुरी मुझे ऐसे लगता है कि सभी सभी इंसानों के लिए, और ये सभी मनुष्य की आवाज में संगीत के माध्यम से पहुंचती है। इट्स मोटिव फोर्स टू इज लिविंग ब्रेथ, इसका उद्देश्य सुखंद सुखंद जीवन यापन करना है। इट टू नीड्स टू पोज एंड ब्रेथ बिफोर इट कैन गो ऑन, यह भी बजने से पहले विश्राम करना और सांस लेना चाहती है। मतलब इसका अस्तित्व बिल्कुल एक ह्यूमन बीइंग की तरह है, क्योंकि ये भी सांस लेती है और इसको भी सांस नीड्स टू पोज, विश्राम करने की जरूरत है, एंड ब्रेथ बिफोर इट कैन गो ऑन, और दोबारा से फिर काम करने के लिए सांस की जरूरत। आई होप यू कैन अंडरस्टैंड टिल हेयर दैट, कि वो कह रहा है कि मैं फ्लूट सेलर के पास खड़ा था, वहाँ से मैंने देखा और मुझे लगा कि ये फ्लूट जो है लिटरली ये ऐसी ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो हर कल्चर में होता है। ऐसा कोई कल्चर है ही नहीं जहाँ इसका काम नहीं है। तो इसने नेम बताया है, कोई इसको सरगंडा रीड ने रिकॉर्डर बुलाता है, जापानीज लोग इसको सऊहाची बुलाते हैं, डीप बांसुरी ऑफ हिंदुस्तानी कल्चर म्यूजिक में काम आती है, एंड क्लियर ऑफ ब्रीथी फ्लूट्स ऑफ साउथ अमेरिका टू। एंड इफ वी जस्ट वांट टू टेल अबाउट हाई पिच्ड साउंड चाइनीज फ्लूट्स की, और ईच स्पेसिफिकली फिंगरिंग एंड कंपोजिट, फिंगर से ही इसको छोड़ना बंद करना होता है, और सभी मिलती जुलती हैं, और वी कैन से दैट कि ह्यूमन बींग्स की तरह लिविंग ब्रेथ चाहिए, नीड्स टू पोज पोज भी चाहिए, एंड ब्रेथ बिफोर इट कैन गो ऑन, और उसको आराम विश्राम भी चाहिए बिफोर इट कैन गो ऑन, दोबारा से उसको चलाने के लिए। देन आई कैन सो अफेक्टेड बाय अ फ्यू फेमिलियर फ्रेजेस ऑन द बांसुरी, और मुझे इस प्रकार बांसुरी पर कुछ मुहावरे आज भी उतने ही प्रभावित करते हैं। सरप्राइज मी एट फर्स्ट, पहली बार मुझे ये जानकर बहुत आश्चर्य हुआ था। फॉर ऑन द प्रीवियस ओकेजन्स दैट आई हैव रिटर्न्ड होम आफ्टर अ लॉन्ग एब्सेंस अब्रॉड, पहले के सभी अवसरों पर जब भी मैं किसी बहुत ही लंबी एब्सेंस के बाद, जब बहुत लंबा टाइम अब्रॉड में बिताने के बाद घर लौटा, तो मुश्किल से ऐसी चीजों पर ध्यान देता था। आई हैव हार्डली नोटिस, मुश्किल से ऐसी चीजों पर ध्यान देता था, एंड सर्टेनली हैव नॉट इन्वेस्टेड देम विद द सिग्निफिकेंस आई नाउ डू, और निश्चित तौर पर उन्हें इतना महत्वपूर्ण ढंग से बर्बाद नहीं करता था जैसा मैं अब करता हूँ। सो व्हाट डू वी अंडरस्टैंड बाय दिस, दैट द पोएट वॉन्ट्स टू एक्सप्रेस what he wants to express, yes, about two temples, about Kathmandu's bazaar, bazaar ke bare mein bataya tha, and
इफ वी जस्ट डिस्कस अबाउट द फ्रूट फ्लूट सेलर, तो उसने बताया कि इन द कॉर्नर ऑफ द स्क्वायर नियर द होटल ऑफ फ्रूट सेलर, फ्लूट सेलर कॉचेज हिज अटेंशन, वहां पे उसका ध्यान अट्रैक्ट हो गया. हिज केयर फ्री स्टाइल प्लीज्ड हिम, उसका जो बिल्कुल केयर नहीं करना, कोई खरीदेगा नहीं खरीदेगा, बिकेंगी नहीं बिकेंगे, उसका केयर फ्री स्टाइल था. ही डज नॉट सेल हिज फ्लूट्स लाइक अदर्स, उसने फ्लूट्स जो हैं वो नहीं बेची, मतलब नहीं बेचता वो दूसरों की तरह, वो अपने माल को बेचने के लिए चिल्लाता नहीं है. इनफैक्ट फ्लूट म्यूजिक ऑलवेज अट्रैक्ट्स हिम, उसका म्यूजिक हमेशा उसको अट्रैक्ट करता है. एंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्लूट्स एंड फ्लूट्स म्यूजिक वी डू हैव, बिकॉज देयर इज नो कल्चर दैट डज नॉट हैव इट्स फ्लूट. The deep bansuri is of Hindustani classical music. The flutes of South America. The Chinese ones are high-pitched. The music of flutes in universal. And the author's analysis about the bansuri. The author is affected by each and every phrase of the bansuri. It surprised him. He returned home after a long absence abroad. He did not think earlier the details and their significance. Literally, वो कभी ऐसा महसूस नहीं करता था. बहुत लंबी लंबे टाइम के बाद जब वो घर लौटता है ना, तो उसने बहुत सारे विवरण और महत्व के बारे में सोचा जो उसने पहले कभी भी नहीं सोचा था. I hope you will understand. So till then, thank you. Have a nice day.